एक छोटी लड़की अन्वी स्कूल से लौट रही थी। रास्ते में उसे एक भीगा हुआ कांपता हुआ बिल्ली का बच्चा मिला। उसके पंजे में एक छोटा सा कांटा भी चुभा था। अन्वी तुरंत नीचे बैठी, धीरे धीरे कांटा निकाला और उसे अपनी छतरी में छुपाकर घर ले आई। घर पहुंचकर उसने उसे गर्म कपड़े में लपेटा और थोड़ा सा दूध पिलाया। जैसे ही बच्चा गर्माहट महसूस करने लगा, उसके शरीर से हल्की सी चमक निकलने लगी। अन्वी आश्चर्य में पड़ गई। बिल्ली के बच्चे ने अपनी नन्ही सी पूंछ अन्वी के हाथ पर रखी और अचानक उसका सारा थकान और दर्द गायब हो गया। अन्वी समझ गई, ये कोई साधारण बिल्ली का बच्चा नहीं, बल्कि जादुई मित्र है